हिमाचल में पीलिया, टाइफाइड जैसी जानलेवा बीमारियों की महामारी फैल रही है। उसका सबसे बड़ा कारण पानी की गंदगी है। अच्छा, ये देखिए, ऊना अंब जो हाईवे है उसके बिल्कुल बगल में ये नाली बनाई गई है। उस नाली में ये पीने वाली पाइप भी है जी। ये पीने का पानी इस पाइप से जाता है। बिल्कुल ठीक। ये पूरी पाइप इस नाले में है जी। और ये नाला जब से बना है 2-3 साल हो गए। आज को 2 साल हो गए। 2 साल बने हुए हो गए हैं, तब से इसकी कोई सफाई ना तो सफाई हुई, ना ही ये पीने के जो पानी वाली पाइप है ये भी बाहर निकाली गई। बदली भी नहीं, बदलना तो क्या, देखा ही नहीं किसी ने। आपका नाम? एनसी गुप्ता। गुप्ता जी, कितने सालों से आप कोशिश कर रहे हैं, कितने टाइम से आप कोशिश कर रहे हैं? ये नाले को भी मैंने कोशिश करके वीरभद्र जी के आशीर्वाद से इसको कोई 2 साल में बनवाया। अच्छा। जिस पर उन्होंने 7 लाख रुपया खर्च हुआ गवर्नमेंट। 7 लाख रुपया खर्च करवा सरकार। वीरभद्र जी के ठीक कृपा है। से ये बना सर। हाँ। उसके बाद नाला बनने के बाद मैंने इनको ना जी पिछले 24 जून को एप्लीकेशन दी थी जी कि भाई जब और नाले साफ हो रहे हैं तो इनको भी साफ करा दिया जाए। जी। तो एप्लीकेशन देने के बाद कमेटी में ईओ को, उसके बाद भी कोई एक्शन नहीं हुआ। ठीक है। उसके बाद अब मैंने एक दोबारा रिक्वेस्ट की है जी। तो अभी देखते हैं क्या होता है। और IPH को भी बोला है कि भाई ये पाइप बदल दो। अच्छा, ठीक है जी। हाँ जी। तो उनका भी अभी कोई जवाब नहीं आया। अच्छा, कोई जवाब नहीं कोई आया? जवाब नहीं आया। पहले भी ट्राई कर चुके हैं? पहले भी ट्राई कर चुके हैं। आज मैं डीसी साहब को भी मिला था जी। तो उन्होंने बोला कि भाई ठीक है, आप रिप्रेजेंटेशन दो, हाँ जी। मैं कुछ करता हूँ। डीसी साहब ने आश्वासन आश्वासन दिया। अच्छा, ये आश्वासन तो पिछले साल भी शायद दिया था किसी ने। हाँ, दिखाएंगे आप? हाँ, ये हमारे जो कमेटी के प्रधान वगैरह हैं जो है। कार्यकारी अधिकारी तहसीलदार को दिए थी उस समय। हाँ जी, है ना ये जी? ईओ थे ये उस टाइम है ना। ईओ थे उस समय। अच्छा, जून महीने 2016 में दी थी। ये रिसीविंग भी आपने ली थी? हाँ जी। अच्छा, डिपार्टमेंट से। हुआ कुछ नहीं? हुआ कुछ नहीं। अच्छा, अखबार में भी खबर आई थी? अखबार में ये खबर लगाई है, वार्ड नंबर 9 ने, है ना जी? हाँ जी, नालों की सफाई के बाद। लेकिन हुआ कुछ नहीं, धरातल पे कुछ नहीं हुआ। धरातल पे कुछ। सरकार की जो भी नीतियां हैं या जो भी कोई काम है धरातल पे नहीं उतर पाते, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे राज्य स्टेट। दिक्कत यह है कि साधारण जनता अभी भी पस्त है। अच्छा, पिछले दिनों अभी 2-3 दिन पहले बारिश हुई है, पूरा ये जो एरिया था ये पानी से भर गया। हाँ, ये वाटर लॉगिंग एरिया है सर। वाटर लॉकिंग एरिया है। और इसके लिए सीएम साहब ने 23.5 करोड़ की ये जितना भी एरिया है वाटर लॉकिंग एरिया है। वाटर लॉगिंग एरिया रामपुर से लेके लाल सिंह जी तक जी। सारा वाटर लॉगिंग एरिया जी। है। और सड़क बनने के बाद जो है पानी उधर का उधर ही रह जाता है, इधर का इधर रह जाता है। तो वो बरसात में घरों में भर जाता है। सड़क निर्माण के दौरान ठीक नहीं, टेक्निक का यूज नहीं करा गया। और वाटर जो पानी है लोगों के घरों में भरता है और जिससे उनके जो हीटिंग पॉइंट है वो नीचे होने से उसमें पानी भर जाता है, करंट आने का डर रहता है। वो तो है ही है, कोई भी हादसा होते हैं। तो अब वीरभद्र जी ने ना जी हमने उनसे रिक्वेस्ट की थी पिछले 2 साल पहले, तो उन्होंने एक DPR बनाई है 23.5 करोड़ रुपए की। अच्छा, तो वो अब उसके लिए जो है जी फंड जो है ना तो मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है वो, और ना ही राज्य सरकार जो है जुटा पा रही है। हमने कहा कि इसको इंस्टॉलमेंट में रिलीज कर दो, 2-2, 3-3 करोड़ रुपया करके, जिससे कि पानी निकासी का कोई प्रबंध हो जाए। क्योंकि इसमें DPR में 4 आउटलेट बनाए जी इन्होंने जी। एक आउटलेट जो है वो DC ऑफिस के रेजिडेंस का पानी निकलेगा रामपुर में जी। हमारा जो यहाँ वार्ड नंबर 1 का पानी है ये निकलेगा जी पुराने होशियारपुर रोड पर। और एक फ्रेंड कॉलोनी का पानी वो लाल सिंह की साइड निकल जाएगा। तो अब वो हमारी मतलब जो है सेंट्रल गवर्नमेंट से भी और राज्य सरकार से भी रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के कि भाई इस स्कीम के लिए पैसा पूरा नहीं आ सकता तो फेज मैनर में लाया जाए, जिससे और इसको शुरू करके हमारे को निजात काम करवाया जाए ताकि पानी की जो समस्या, पानी की समस्या असल में यही है कि जो सिस्टमेटिकली काम ही नहीं किया गया और अभी भी आगे कुछ नहीं कर रहे। और कमेटी से ये रिक्वेस्ट है कि इसको नालों को साफ करवा दें। और कमेटी तो आप बता ही रहे थे, कमेटी भी नहीं सुनती जी। वो तो बिल्कुल डीसी साहब बोलते हैं तब भी सुनाई नहीं करते। कमेटी का प्रधान कौन है इस समय? कमेटी के प्रधान जो है ये सरजोत सिंह बेदी है, बाबा अमरजोत सिंह बेदी। अमरजोत सिंह बेदी? हाँ जी। अच्छा, बाबा जी काम कोई नहीं करते? बाबा जी को बोलते हैं तो बोलते भाई अपने वार्ड मेंबर को बोलो, वार्ड मेंबर कहता है कल आना परसों आना कर देंगे, कुछ भी नहीं करते जी। कई बार उनको रिटर्न रिक्वेस्टें भी दी हैं पर कुछ भी नहीं हुआ। और रिटर्न रिक्वेस्ट की मैं कॉपी आपको दिखा सकता हूँ। ये तो देखो ईओ को दी थी हमने पहले। हाँ जी, हाँ जी, ये तो देख ली, ये ईओ को दी ना ये इस काम के लिए। हाँ जी। इसके बाद
मुख्यमंत्री वाली भी है। अगली कौन सी है? ये तो अलग से बताओ। ये है जी वार्ड नंबर 1। डॉक्टर साहब ऐसे जब ये बने थे तो इनको मुबारकबाद भी और ये भी याद दिलाया था कि जो हमारी समस्याएं हैं उनका जो है हमें उनसे निजात दिलाई जाए। बाबा बेदी को भी बताया था? बाबा बेदी को भी चिट्ठी दी है, मैं आपको बताऊं। ये अपने आपने वार्ड मेंबर को दी थी? ये वार्ड मेंबर को दी है। ये बाबा बेदी को। अच्छा, ये वाली बाबा बेदी जी को दी। अध्यक्ष। ये असल में हालात हैं, ग्राउंड पे काम करने को कोई तैयार नहीं। चुनाव होते हैं तो जैसे एमपी एमएलए छाती ठोकते हैं, वैसे वार्ड मेंबर भी छाती ठोक ठोक के आते हैं। उसके बाद बोलते हैं जी आप तो अपोजिशन के आदमी हैं। उसके बाद कोई काम करने को तैयार नहीं। कोई नहीं तैयार। हाँ जी, हाँ जी। इंतजार में जनता है, परेशान है। चुनाव भी आने वाले हैं, हाँ देखना होगा कि क्या सरकार कोई कदम उठा पाती है। और ये एमएलए, ये देखिए, ये पूरा पानी भरा पड़ा। अच्छा, इसमें कोई भी हादसा ही हो जाए, कोई बच्चा ही गिर जाए, कोई बड़ा गिर जाए, बाइक गिर जाए, कुछ हो, ढका हुआ तो खैर छोड़ो, ढक दे तो ये कुछ भी नहीं, डाल देते मरे हुए। सफाई भी नहीं करता कोई। ये है, ये ऊना में सब्जी मंडी के बिल्कुल आसपास, बिल्कुल सामने, और हाईवे के बिल्कुल बगल में मरे हुए जो है कुत्ते बिल्ले डाल देते हैं। सफाई कोई नहीं कर रहा। अच्छा, सुनवाई भी कोई नहीं कर रहा। ना तो सफाई कोई कर रहा, सुनवाई भी कोई नहीं कर रहा।